हेलो दोस्तों, खेमपुर रिपेयर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आपको मैं दिखा देता हूं। देखिए मेरे पास में जो ये ट्रांसफार्मर है, ये मैंने आपको पहले भी दिखाया है। 3 एम्पियर 012 वोल्ट का ये ट्रांसफार्मर है। अभी यहाँ पर इसको ऊपर एक कैपेसिटर ब्रिज रेक्टिफायर दिख रहा है। तो असल में ये जो है, ये मैंने यहाँ पर इस पर यहाँ पर सोल्डर कर दिया है, इधर से ग्राउंड को। ठीक है, नेगेटिव वोल्ट को सोल्डर किया है इसकी बॉडी से। इसलिए किया है कि ये रुका रहेगा, अब यहाँ से ये गिरेगा नहीं। ठीक है, क्योंकि इसको मुझे यहीं रोकना था और इसके अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था। और ये ट्रांसफार्मर मुझे किसी भी चीज़ में नहीं लगाना है, ये मैंने अपने टेस्टिंग के लिए बनाया है। इसको मैंने इसलिए बनाया कि अगर मेरे पास जो रिपेयरिंग के लिए अलग से बोर्ड आते हैं 12 वोल्ट के, तो उसको मैं डायरेक्ट चेक कर लूँगा। मुझे बार बार ट्रांसफार्मर निकाल के लगाने की कोई टेंशन नहीं है। ठीक है, और इसके साथ 12 वोल्ट से चलने वाली अगर कोई और चीज़ है तो मैं उसको भी चेक कर सकता हूँ। अब आप ये देख लीजिए कि यहाँ पर तो ब्रिज को मैंने यहाँ चिपका दिया है इस तरफ से, और इसकी जो वायर है वो यहीं पर मैंने लपेट के यहाँ पर आप देख सकते हैं कर दी है। ठीक है, अच्छा, इसकी जो ये पावर वाली वायर है AC वोल्ट की, तो ये वायर यहाँ से घुमा के मैंने एक लपेटा लगा के और यहाँ को निकाल दी है, इसलिए ताकि ये वायर खिंचे नहीं। ठीक है, बार बार अगर ये वायर यहाँ से हिलती तो ये टूट जाती, और अगर यहाँ से वायर टूटती तो ट्रांसफार्मर के ख़राब होने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए मैंने अलग से वायर लगा के कुछ इस तरीके से इसको बना लिया है। अब ये मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि अभी भी मेरे हिसाब से ये कंप्लीट नहीं है। इस वीडियो को देखकर आप बहुत कुछ सीखेंगे, ये वीडियो आपके काम का है। ये ट्रांसफार्मर मैंने इसलिए यूज़ में लिया है कि मेरे पास कोई 1.5, 2 एम्पियर, 3 एम्पियर कितने की भी चीज़ आ जाए तो मैं इससे चेक कर सकता हूँ। 5 एम्पियर का इसलिए नहीं लिया क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा महंगा है। तो मैं इसमें एक 5 वोल्ट का ब्लूटूथ का सर्किट जो हमने पिछले वीडियो में बनाया था उसको भी इसमें हम लगाएंगे। उसके बाद हम इससे 5 वोल्ट की भी चीज़ रिपेयर कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, और 12 वोल्ट की भी चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इस तरह का मैंने बनाया था और ये वर्क भी सही तरीके से कर रहा है, लेकिन इसके कनेक्शन हमने जल्दबाजी में किए थे। आज हम इसके कनेक्शन बढ़िया से करेंगे। देखिए अब आपने देख लिया कि ये 7805 नंबर की IC है और इससे हम 5 वोल्ट बनाएंगे। बीच वाला इसका लेग जो है वो ग्राउंड का है, नेगेटिव वोल्ट का, और यहाँ पर जो ये चीज़ है ना, ये चीज़ ये भी नेगेटिव वोल्ट है। आप यहाँ पर लगा दें, यहाँ पर लगा दें, एक ही बात है। ठीक है, तो ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगाएंगे। इस वायर को हम बाद में कहीं ना कहीं चिपका देंगे। देखिए इसको मैंने लगा दिया, लेकिन इसकी लेग जो है वो हिल रही है। अब हमें इसको चिपकाना है। इसको चिपकाने के लिए आप इस तरह की जो ये आती है हॉट ग्लू गन वाली मशीन, इससे आप बिल्कुल भी ना चिपकाएं। क्यों? क्योंकि जब आपका ये ट्रांसफार्मर वर्क करेगा तो ये हल्का हल्का गर्म होने लगता है। जब ये गर्म होगा तो ग्लू जो है वो छूट जाएगा। तो इसके बदले आप इस तरह का जो ये ग्लू आता है इससे आप चिपकाएं। तो इससे जब आप चिपकाएंगे तो ये हीट होकर छूटेगा नहीं। अब आप देख सकते हैं कि अभी ये पूरी तरीके से नहीं सूखा है, लेकिन ये काफ़ी मजबूत हो गया बाकी, और ये थोड़ी देर में टाइट हो जाएगा तो ये छूटेगा नहीं। ये मैंने एक छोटी सी वायर ले ली है और इस वायर को ही हमें यहाँ पर प्लस वोल्ट पर लगाना है। ठीक है, तो चाहे तो आप यहाँ लगा दें या फिर यहाँ लगा दें, दोनों जगह एक ही बात है, आपको प्लस वोल्ट मिलेंगे। ठीक है, तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर वायर को लगा देता हूँ। ठीक है, वायर को लगा दिया है। अब इसका जो दूसरा सिरा है वो आपको यहाँ पर लगाना है। ये वाला जो जैक है ना मेरे पास USB कार्ड को चेक करने के लिए, अब मैं इसके कनेक्शन करता हूँ। इसके कनेक्शन के करना बिल्कुल आसान है। जो ब्लैक वाली वायर है उसको यहाँ पर आपको लगा देना है, जो हमारा नेगेटिव वोल्ट जहाँ पर आते हैं। ठीक है, और जो हमारी रेड वाली वायर है ये यहाँ पर लगाएंगे, क्योंकि ये हमारी आउटपुट वाली पिन है। यहाँ पर आपको 5 वोल्ट आउटपुट मिलेगी, तो यहाँ पर आप लगाएं। इस पर लगाएंगे तो 12 वोल्ट आएंगे, इस पर ना लगाएं, नहीं तो आपका कार्ड जो है वो ख़राब हो जाएगा। इसके कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अब मैं डायरेक्ट इससे USB कार्ड चला सकता हूँ, कोई भी टेंशन नहीं है। लेकिन अभी हमें इसमें एक काम और करना है। देखिए पहले तो अभी हमने इसमें 12 वोल्ट की सप्लाई ही नहीं ली है। पहले तो हम इसमें 12 वोल्ट की सप्लाई ले लेते हैं, क्योंकि हम कोई भी एम्पलीफायर या कोई भी बोर्ड चेक करेंगे तो उसके लिए वायर चाहिए। देखिए इस तरह की मैंने वायर ले ली है और इसके कनेक्शन करना भी बिल्कुल ईजी है। आप जो ब्लैक वाली वायर है वो ब्लैक पर लगा दें, क्योंकि यहाँ पर आपको -12 वोल्ट मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप लगा दें। और जो आपकी, मैं थोड़ा सा आगे लगाता हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ लगाऊंगा
तो शायद से दूसरी वायर छूट जाती। ठीक है, तो ये लगा दिया है मैंने, इसको थोड़ा सा पीछे कर देते हैं। ये हमने लगा दी 12 वोल्ट माइनस की वायर। दूसरी वायर जो 12 वोल्ट प्लस की है, इस वायर को हम लगाने वाले हैं यहाँ पर। ठीक है, ये चीज़ जो है हमारी यहाँ पर भी 12 वोल्ट ही आते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो पहले ये वायर जो है सफ़ेद वाली इसको मैं यहाँ पर चिपका देता हूँ। अब ये तो आप देख सकते हैं कि कंप्लीट हो गई। यहाँ पर 5 वोल्ट की सप्लाई आ गई, यहाँ पर 12 वोल्ट की। लेकिन अभी भी इसमें एक कमी है, उसको भी हम ठीक करेंगे। क्योंकि अभी क्या है दोस्तों कि मैं इसको पावर में लगाऊंगा तो अभी हमें ये पता नहीं चल रहा है कि इसमें पावर आ रही है या नहीं। तो इसके लिए हम यहाँ पर इसमें एक LED लगाएंगे। जब भी हम इस 2 पिन को प्लग इन करें तो हमें पता चल जाए कि इसके अंदर पावर आ रही है। इसमें जो LED मैं लगाने वाला हूँ वो आप देख सकते हैं कि मेरे पास में ये 3mm ट्रांसपेरेंट ब्लू LED है। ठीक है, इसको डायरेक्ट लगाऊंगा ये भी खराब हो जाएगी। तो यहाँ पर एक मैं 1K के रेजिस्टेंस का यूज़ करूँगा। ये एक पुराना रेजिस्टेंस है, नए पुराने से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मेन चीज़ ये है कि आप इस चीज़ पर ध्यान दें, LED के 2 लेग हैं। ठीक है, जो बड़ा लेग होगा वो प्लस वोल्ट का है, जो छोटा है वो माइनस वोल्ट का है, ये आप ध्यान रखें। तो इस LED का प्लस ये वाला है। ठीक है, इस पर हम रेजिस्टेंस को लगाएंगे, इसको हम डायरेक्ट नेगेटिव वोल्ट पर लगाएंगे। इसका फ़ायदा दोस्तों बहुत होगा अगर आप ये LED लगा देंगे। इससे क्या होगा कि आप जब भी अपने कोई भी आइटम चेक करेंगे तो आपको चेक करने से पहले ही इसमें पता चल जाएगा कि इसमें जो पावर है वो आ रही है या नहीं आ रही है। इससे आपका टाइम बचेगा। नहीं तो अगर इसमें LED नहीं होती है ना तो पता नहीं चलता है कि इसमें पावर आ रही है कि नहीं आ रही है। LED को मैंने लगा दिया, कनेक्शन भी बिल्कुल सेम है। अब आप यहाँ से वायर कितना भी खींचें, उधर के कनेक्शन आपके ख़राब नहीं होंगे। तो दोस्तों इसको मैं ऑन कर लेता हूँ। ऑन कर लिया, देखिए जब मैंने ऑन किया है LED यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्लो हो रही है। अब एक चीज़ मैं आपको और दिखाता हूँ कि ये LED तो चल रही है। अगर आप इससे कार्ड चेक कर रहे हैं, अच्छी बात है, कार्ड चेक कर सकते हैं। जब आप इससे बोर्ड चेक करेंगे, बोर्ड भी हो जाएगा। LED से आपको ये पता चल गया इसमें पावर आ गई। लेकिन इस LED को लगाने से सिर्फ यही फ़ायदा नहीं है कि ये LED जो है वो ये चल रही है तो आपको पता चल रहा है कि इसमें पावर आ रही है। इससे एक फ़ायदा ये भी है कि अगर आपका बोर्ड पूरी तरीके से शॉर्ट है, जब दोनों IC शॉर्ट हो जाती हैं, फट जाती हैं, तो उस वक्त पर क्या होता है कि ट्रांसफार्मर जो है वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट करता है और हीट होने लगता है। तो ये जो वायर है इसको जब आप बोर्ड में लगाएंगे तो आपको अगर शॉर्ट होगा तो इस तरीके से होगा। देखिए एकदम से आपकी जो LED है बंद हो जाएगी। तो इसको आप ज़्यादा देर ना लगाएं, नहीं तो आपके ट्रांसफार्मर की कॉइल ख़राब हो जाएगी। लेकिन अगर आप थोड़ी देर के लिए लगाएंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि बोर्ड में शॉर्टेज है। यानी कि इससे आपका डबल फ़ायदा होगा, एक तो LED का, दूसरे ये शॉर्टेज का। तो ये मैंने इसलिए बनाया क्योंकि मैं ज़्यादातर बोर्ड रिपेयर करता हूँ और अब मुझे रिपेयर करने में थोड़ी मदद भी मिलेगी और जल्दी भी होगी। अच्छा एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि देखिए ये LED एकदम बंद नहीं होगी। मैं इसको पहले पावर में लगा के दिखाता हूँ। लगा दी मैंने पावर में, अब मैं छुटा देता हूँ। देखिए छुटा दी, बंद होगी लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा, 2-4 सेकंड लग सकते हैं क्योंकि अभी इस पर कोई सप्लाई नहीं है। जब सप्लाई होगी तो ये तुरंत बंद हो जाती है। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू।